सब्सक्राइब कीजिए केपीए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको MI LED 4A Pro जो कि 49 सेंटीमीटर की हुआ करती है, यहाँ पर उसके बारे में नॉर्मली रिव्यू बताने वाला हूँ। साथ में यहाँ पर आपको उसके इंस्टॉलेशन के बारे में बताने वाला हूँ कि इसको आप यदि मंगाते हो तो उसका इंस्टॉलेशन आप कैसे कर सकते हो अपने घर पे भी। साथ में यहाँ पर आपको वॉल माउंट के बारे में भी दिखाने वाला हूँ कि वो वॉल माउंट कैसे हुआ करती है। और यहाँ पर आपको यदि आपने इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखी है तो उसका भी मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। साथ में यहाँ पर आप इसको मंगाते हो तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा यदि आपको परचेज करनी हो तो। और यहाँ पर आपको वीडियो बतानी कमेंट्स में कि वीडियो कैसी लगती है। और यहाँ पर आपको लास्ट में और चीज़ें हैं जो कि मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। लाइक कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, फ्रेंड लोगों को शेयर कर देना फेसबुक और व्हाट्सएप पे। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। और जाते जाते लास्ट में आपको 3 वीडियोज़ मिल जाएंगी, उनको भी आप अपने फ़ोन में देख लोगे तो कहीं ना कहीं आपके लिए वो हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए, आप मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड लक।